Sultan Omar Rehan, Izzatmar, Sadr Mahfil, Editor Siyasat, Digar Ashab, dignitaries in the audience, dear students, Assalamu Alaikum. Most of the times I speak in English, and that's why the introductions, I feel a little bit difficulty in translating the words properly. I'm sorry for that. But then, just a little while back, somebody said that I have studied from an Urdu medium. That's in fact not true. I have studied from an English medium throughout my life. And taking Urdu literature was kind of a decision because Urdu is very much close to my heart. I have such an emotional attachment with this language and the literature. As I was watching Ustad Abukesar, that it has always been my wish. In fact, whenever I was in medical college, I was to keep on reading poetry of Dr. Iqbal and Faz particularly. And some time back, in fact, two things happened when I was on the panel right there. The honorable speaker before me who spoke about, who happened to be a psychologist as well, Khan Saab, he told you about an inferiority complex. That our youth seem to be suffering from a complex psychology. Ek kisam ki wo inferior aisa se kamtari ke shikar ho gaye hain. And uske saath saath hi, before that, I was discussing with Latif Ahmed Khan Saab about choices. That what are the choices that students have and that we have in our lives. One of the choices is that you suffer from an inferiority complex. And the other choice is that you decide to build your ego. एक तो आप अपनी खुदी को बना सकते हैं और दूसरी choice आपके पास ये है कि आप ऐसा से कमजोरी के शिकार हो सकते हैं. And since I happen to be very much influenced by the poetry and philosophy of Dr. Iqbal, for me the choice was the building of my ego, the building of my personality, the building of my whole idea and my whole intellect. I chose the later one. Dr. Iqbal ki poetry ke baare mein bahut kuch kaha gaya, and you heard a word, Shaheen. This metaphor, ya ye jo istihara hai, believe me, I have lived my life according to this metaphor. Is istihara ke ka, is istihara ke around meri zindagi ghuri hui hai. Many characters of Shaheen or many features and attributes of this eagle were discussed here. One of the attributes is that Dr. Iqbal says, I quoted it elsewhere as well, that he says, Parindu ki dunya ka darvesh hu main, ki shahi banata nahi aashiyana. This bird doesn't make a nest. Ye rest nahi karta hai. And jo bhi students hai, hamari community ke, jo bhi us inferiority complex ka shikar, they should understand that ye jo shahi hai, ye jo ukab hai, it doesn't know how to rest. ये एक जगह पे, एक पोजीशन पे, एक करियर में, एक ही लेवल पे रहने को यकीन नहीं रखता है. इट बिलीव्स इन मूविंग ऑन. एंड इफ वी हैव टू अचीव अ डिग्निफाइड लाइफ, वी आल्सो हैव टू मूव ऑन इन लाइफ एंड वी आल्सो हैव टू प्रोग्रेस. एंड एल्सवेयर डॉक्टर इकबाल आल्सो सेज कि यहां सिर्फ सरे शाही के वास्ते है कुला. हियर इन दिस लाइफ Only the head of the eagle deserves the crown. Crown किसके सिर पे है? सिर्फ शाही के सिर पे. आम और एवरेज और मीडियोकर और गिरे पड़े एंड क्राउन के लिए यहाँ पे क्राउन नहीं है. उनके लिए यहाँ पे डिग्निटी नहीं है. यहाँ सिर्फ सारे शाही के वास्ते है कुला. So we need to imitate and emulate that metaphor which has been given to us by Dr. Iqbal. And then we also heard about that, you know what happens with the students most of the times is that we gain 60%, I get 70%, and I feel well, this is the end of the world. I just cannot move beyond this. Ab iske aage nahi hoga. But we need to keep on shifting our benchmarks. Jo hamari level hai, jo hamare ideals hai, I think we need to shift them upwards again and again. We have an example here. We heard about Sir. That he was an IAS officer, and afterwards, after completing his service, he didn't leave it there. He went into America and studied law.
Again, Dr. Iqbal, he says something about this incident as well, and I quoted it elsewhere as well. He says, Tu abhi raah guzar mein hai, kaide makam se guzar. Tu abhi raah guzar mein hai, kaide makam se guzar. Misr o Hijaz se guzar, Faras o Sham se guzar. You don't have to be at one place. Aapko guzarte jana hai. And he says, Ko shaga teri zar. तुझसे कुशाद शर्क गर्म को शिगा तेरी जर तुझसे कुशाद शर्क गर्म मानंदे तेरे हिलात ऐसे नियाम से गुजर यू विल हैव टू कम आउट ऑफ द लक्जरी ऑफ द नियाम जो नियाम है जिसमें चाकू रहता है वो मजे करता है वो चाकू वहां पे उससे निकल के यू विल हैव टू कम आउट एंड गो एंड शाइन लाइक अ क्रिसेंट ऑन द स्काई And when you assume and when you take such metaphors in your life, I am sure any student who belongs to our community or who belongs to any other community, he will understand that I have higher ideals in my life. Meri life ka ek purpose hai, meri life ka ek mission hai, and I have to go on. What happens most of the times, unfortunately, with the Muslim community is that we dwell in past. I keep on telling people that we happen to be living in the past. अभी जब मैं लतीफ अहमद खान साहब के घर के ऊपर से देख रहा था तो मुझे बहुत सारे गुंबद दिख रहे थे एंड हमेशा क्या होता है जब आप अपने आसपास के गुंबद देखते हैं ये रुइंस देखते हैं माजी के बारे में हमारे जो तसव्वुरात होते हैं अबाउट आवर ग्लोरियस पास्ट ऑफ दिस कम्युनिटी दोज कीप ऑन रिवाइंडिंग मैं अपने आप से सोचने लगता हूँ दैट आई वाज अ किंग वंस अपॉन अ टाइम वी हैपन टू बी एम्परर्स वी हैड पावर उसी खुशी में उसी बदमस्ती में चला जाता हूँ वी फॉरगेट व्हाट्स कमिंग फोर्थ हम भूल जाते हैं कि मेरा आज क्या है मैं तो आज सबसे वरिष्ठ हूँ पूरे कंट्री में मेरी एजुकेशनल लेवल दलित्स एंड शेड्यूल कास्ट्स एंड अदर बैकवर्ड क्लासेस से भी वर्स है आईएएस और आईपीएस में मेरी परसेंटेज 2 या 3% है जबकि रिक्शा पुलर्स और लोअर डिविजन क्लर्क्स में मेरी परसेंटेज 40% है मेरा पायलट अभी सर ने बोला कि मैं किसी को पायलट बनाने जा रहा हूं मतलब मेरा यकीन कीजिए आई कीप ऑन टेलिंग दिस दैट एज लॉन्ग एज अंटिल हमारे कंट्री में हर कम्युनिटी से हर ग्रुप से हर सेक्ट से लोग आगे आएंगे तब तक मेरा कंट्री प्रोग्रेस नहीं करेगा जब तक पायलट हमारा जहाज हमारा आगे लीडर हर किसी कम्युनिटी से नहीं होगा दिस नेशन इज नॉट गोइंग टू प्रोग्रेस बट अनफॉर्चुनेटली व्हाट हैपेंस विद अस इज दैट वी लिव इन द पास्ट I call it romanticism. ये एक किस्म की जो रोमांकित होती है हमें कि मैं माजी की उन खुशहालियों में जीता रहता हूँ जबकि इकबाल says, he says that जो था नहीं है जो है न होगा यही है एक हुर्फ़े महरमाना करीब तर है नमूद जिसकी उसी का मुश्ताक है जमाना मेरी सुराही से कतरा कतरा नए हवादिस टपक रहे हैं मैं अपनी तस्बीह रोज शब का शुमार करता हूँ दाना दाना आई कीप ऑन कैलकुलेटिंग अबाउट माई टाइम आई कीप ऑन थिंकिंग अबाउट माई टाइम एंड आई नॉट लुक इन द पास्ट एंड आई लुक इन द फ्यूचर आई लुक इन योर आईज एंड एंड आई सी माई फ्यूचर देयर एंड आई बिलीव दैट आई हैव द कॉन्फिडेंस आई हैव द कैपेसिटी टू चेंज माई फ्यूचर एंड टू चेंज द फ्यूचर ऑफ माई कम्युनिटी एंड टू चेंज द फ्यूचर ऑफ दिस कंट्रीज And my dear friends, believe me, if you want to change the circumstances around you, you will have to be very tough. You will have to take a determined stand. आपको situations पे अपने हालात पे blame करना बंद करना होगा. हालात हमने देखे हैं. दुख क्या होता है? Ask us, we have seen it. And अपने आप में से एक victim हुड का एहसास निकालिए. Don't feel that you are victims. आप पे जुल्म हुआ है. मजलूम की जो हालत होती है ना, मैं कोई दबाव हुआ हूँ. I think this community needs to come out from that feeling of victimhood. That we are minorities and we are powerless people. I think we have opportunities out there. My constitution gives me so many constitutional guarantees. Why don't I go out and take those guarantees? There are so many institutions. Earlier we used to believe that मेरे पास school नहीं है, मेरे पास college नहीं है. But now institutions are coming up. मैं सुबह गया था, मैंने इतने institutions अच्छे मुझे दिखे वहां पे, मेरा दिल खुश हो गया. And believe me, when there are institutions, when there are people like Khan Sahab who are ready to come up with initiatives that help us, when there are initiatives like Anmol Trust that we heard just minutes back, I don't think we need to lag and we can. In fact, हमारे पास अब कोई बहाना ही नहीं बचा है. जो वो बहाने जो हम करते थे earlier, कि हमारे पास opportunity नहीं है. I think this is the time to be performed now.
हमारे पास कोई बहाना बाकी नहीं रहा है. दिस इज द टाइम यू स्टूडेंट्स आउट देयर, आपके दिमाग में से वो इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स निकालने का टाइम आ गया है. आई वांट दैट यू प्रोग्रेस, यू एक्सेल, यू स्ट्राइव फॉर द बेस्ट. आपको एवरेज सेकंड सेमेस्टर थर्ड फोर्थ फिफ्थ उनके लिए नहीं करना है. यू विल हैव टू बी बेस्ट इन ऑल द फील्ड्स. आई कीप ऑन रिट्रेटिंग दैट मैं लोगों को सिर्फ ये नहीं कहता कि आईएएस आ जाओगे, आईपीएस में आ जाओ. बट आई डू टेल पीपल दैट यस वी नीड पीपल इन गवर्नेंस, वी नीड पीपल इन आईएएस एंड आईपीएस डिसीजन मेकिंग में, पॉलिसी मेकिंग में. लेकिन उसके साथ साथ आई नीड पीपल एवरीवेयर. मुझे आईआईटी में, मुझे न्यूक्लियर साइंसेज कम्युनिटी से चाहिए. आई वांट इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट में जो एमबीए होता है उसमें यहां कम्युनिटी से वो आम लोग आ जाए. पैसे, गरीबी, ये सब कुछ बकवास है. दिस आर द बहाने कि मुझे पैसे नहीं है, मुझे डिस्क्रिमिनेशन करते हैं, ये और बहाना है. दिस इज नॉनसेंस. मैंने खुद महसूस किया है व्हेन आई वेंट टू द इंटरव्यू हॉल और मैंने देखा कि उनको पता चला इसका नाम शाह फैसल है. बिलीव मी, वो इतनी मुझे लगता पता नहीं वो तब तक स्माइल्स दे रहे थे, लेकिन मेरी ओर ऐसी खुशी से, इतनी कर्टसी से उन्होंने पेश आए मेरे साथ. जब तक आपके पास मेरिट है, नोबडी इज गोइंग टू पुश यू बैक, नोबडी इज गोइंग टू डिस्क्रिमिनेट अगेंस्ट यू. आई थिंक वी नीड टू रियलाइज दैट. एक और शेर है जो मैं बार बार बोलता हूँ, मुझे अच्छा लगता है डॉक्टर इकबाल की शायरी बोलना, क्योंकि ये शायरी शायरी नहीं है, मैं इस पर यकीन करता हूँ. मैंने अपनी जिंदगी में इसको एक किस्म का इट्स काइंड ऑफ स्ट्रेटजी, काइंड ऑफ एजेंडा व्हिच आई फॉलो इन माय लाइफ. व्हेन ही सेज दैट दयार इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया जमाना नए सुबह शाम पैदा कर, खुदा अगर तुझे खुदा अगर दिले फितरत शनास दे तुझको, नया सकूत लाल व गुल से कलाम पैदा कर. एंड ऑन लास्ट ही सेज दैट मेरा तरीका अमीरी नहीं गरीबी है, खुदी न भेज गरीबी में नाम पैदा कर. आई डोंट थिंक वी नीड आई डोंट थिंक वी हैव एक्सक्यूजेस नाउ, वी हैव अपॉर्चुनिटीज. एंड आई वांट यू ऑल स्ट्राइव फॉर द बेस्ट माय डियर फ्रेंड्स. दिस कॉन्स्टिट्यूशन, दिस डेमोक्रेसी, इट्स यूअर्स. We have as much as right on our nation, as much as right to be Indians. Nobody will brand you. अभी कुछ हालात हैं ऐसे where we are looked at times with suspicions. कभी कभी शक की नजर से देखा जाता है. Unfortunately, due to some circumstances, but I am sure with time the times will change and we will definitely assume the right spot and the deserved position that we deserve in this country. वो हमें earn करना पड़ेगा, उसके लिए हमें struggle करनी होगी. You will have to work hard. You will have to be the best. जिंदगी के हर शोबे में वी ऑल हैव टू बी देयर. हमें अपनी प्रेजेंस दिखानी है, उसके अलावा कोई चारा नहीं है. हमें अपने इंस्टीट्यूशंस डेवलप करने हैं, हमें कम्युनिटी से इनिशिएटिव्स लेने हैं. और मैं इसके साथ बोलता हूँ कंपैशन. माय फादर वुड टेल मी दैट आपको तीन चीजें रोज अपने दिमाग में अपने आप को याद दिलानी चाहिए. वन ऑफ द थिंग इज दैट यू शुड बिलीव एंड यू शुड कीप ऑन रिकॉलिंग दैट दिस वर्ल्ड इज अ टेम्पररी थिंग एंड आई एम नॉट गोइंग टू लिव हियर फॉरएवर. एंड सेकंड थिंग वुड बी दैट I have a contribution to make. मुझे कोई contribution है, मुझे कुछ करना है. And third thing वो जो मुझे कहते थे, वो ये कहते थे, आपको ये कहना चाहिए कि जो बाकी लोग हैं, उनको भी उतना ही हक जीने का है जितना मुझे है, उनको भी उतना ही हक है इस दुनिया के मजे लेने में जितना मुझे है. And I should respect them and I should acknowledge them. ये तीन चीजें, ये तीन values हैं compassion के. I think we need to gather these three values of compassion in us and believe in ourselves. वर्क हार्ड. मैंने जब सपने देखे मेरी नींद चली गई. मैंने आईएएस बोला आईएएस करना है एक साल के लिए. मैंने बोला क्रेजी की तरह 7 महीने बस कुछ और नहीं करना है. नींद सब कुछ चली गई. मैंने बोला इसी अटेम्प्ट में करना है, इसी साल करना है, एक ही बार करना है, फिर मैं कुछ नहीं करूंगा, बस आईएएस ही करूंगा. लोग कहते थे कि आईएएस में मुस्लिम्स नहीं आते हैं, आईएएस में कश्मीरी नहीं आते हैं, उर्दू लिटरेचर आपको पता नहीं है, उसमें पढ़ सकते हैं, उसमें सिलेक्ट हो सकते हैं. मैंने बोला ऑल दीज मिसपरसेप्शंस, मीट मी नेक्स्ट ईयर एंड आई विल अप्रूव ऑल दीज मिसपरसेप्शंस रॉन्ग. All these misperceptions wrong. I wish कि हमें अभी जिस तरह सर ने बोला था कि 23 years it took us to get this position. I wish कि अब अगले 12 महीनों के बाद इंशाल्लाह जब न्यूज आएगी, I wish somebody else repeats it and he keeps on giving us those reminders. हमें याद दिलाता रहे कि जब इस community has a deserved spot,
हमारी कुछ एस्पिरेशंस हैं, हमें भी कैपेबिलिटीज हैं, हमें भी इंटेलेक्ट है, हमें उस इंटेलेक्ट को राइटली चैनलाइज करना है, यूटिलाइज करना है, और उसके डेफिनेटली अल्लाह फायदा दिलाने वाला है और अल्लाह ही हमें कामयाब करने वाला है. आई थैंक यू ऑल, आई थैंक सो मच सर सियासत ट्रस्ट फॉर इन फैक्ट इन्वाइटिंग मी हियर, गिविंग मी अ चांस टू इंटरेक्ट विद यू. इट हैज बीन सच अ ग्रेट सेशन. It has been, I mean, I will be really thankful for a lifetime, for all the love and for all the affection that you have given me. I wish you best of luck. And मुझे पूरा यकीन है आप में से जो वहाँ पे हैं. In fact, एक छोटा बच्चा अभी आपने देखा. He has topped in international Olympiad. पूरे इंडिया को रिप्रेजेंट किया है. I think we need such children who have, we need such kids who have such में जिनमें वो जज्बा है कम्युनिटी का और कंट्री का रोशन करने के लिए. एवरेज रहना बंद कीजिए, वो एग्जाम्स पास करने के लिए पढ़ाई करना बंद कीजिए. दिस इज अ कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड. यू विल हैव टू मेक योर प्रेजेंस शोन इन ऑल फील्ड्स ऑफ लाइफ. आई विश यू बेस्ट ऑफ लक. थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग टू मी. थैंक्स.